ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦਿਨ ਭਰ ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰਮੇਲਪ੍ਰੀਤ। ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਤੇ। ਪਹਿਲੀ ਖਬਰ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਅੱਜ ਮਾਨਸਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਅਗਨੀਵੀਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਸਨਮਾਨ ਰਾਸ਼ੀ ਭੇਟ ਕੀਤੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਚਰਚਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮਾਨਸਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪਿੰਡ ਕੋਟਲੀ ਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਅਗਨੀਵੀਰ ਯੋਜਨਾ ਤਹਿਤ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਉਸਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਵਾਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਸੰਸਕਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨ ਜਾਂ ਗੌਡ ਆਫ ਆਨਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਸੀ ਚਰਚਾ ਹੋਈ। ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੌਜ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਵੀ ਆਇਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਇੱਕ ਫੌਜ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥਲ ਸੈਨਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਨੀਵੀਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਸਦੇ ਅੰਤਮ ਸੰਸਕਾਰ ਲਈ ਫੌਜੀ ਸਨਮਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਥਲ ਸੈਨਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਕਿ ਉਹ ਅਗਨੀਪਥ ਯੋਜਨਾ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਥਲ ਸੈਨਾ ਦੇ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੌਤ ਮੰਦਭਾਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਤੱਥਾਂ ਦੀ ਕੁਝ ਗਲਤ ਸਮਝ ਅਤੇ ਗਲਤ ਬਿਆਨੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਫੌਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਫੌਜ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘਾਟਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਨੀਵੀਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਦੌਰਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਲਈ। ਸੋ ਫੌਜ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕੀਤੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਸਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਸਨਮਾਨ ਜਾਂ ਫੌਜੀ ਸਨਮਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੰਸਕਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸੋ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦੇਵੇਗੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਸੈਨਿਕ ਦੀ ਦੇਹ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਸਰਾਸਰ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਅਪਮਾਨ ਹੈ। ਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦਾ 60% ਬਜਟ ਰੱਖਿਆ ਦੇ ਖੇਤਰ ਲਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਫੌਜ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਹੀਦ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੀ ਦੇਹ ਲਿਜਾਣ ਲਈ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਤੱਕ ਵੀ ਮੁਹੱਈਆ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਈ ਗਈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰਾਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੌਜ ਦੇ ਇਸ ਬਿਆਨ ਨੂੰ ਜ਼ਖਮਾਂ ਉੱਤੇ ਲੂਣ ਛਿੜਕਣ ਵਾਲਾ ਦੱਸਿਆ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਮਰ ਮਿਟਣ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਲੈ ਕੇ ਡਿਊਟੀ ਉੱਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਬਹਾਦਰ ਫੌਜੀ ਕਦੇ ਵੀ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਾਪੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣ ਤੋਂ ਗੁਰੇਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਣਗੇ। ਅਗਨੀਵੀਰ ਯੋਜਨਾ ਦੀ ਸਖ਼ਤ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦਿਆਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਯੋਜਨਾ ਸਰਾਸਰ ਬਹਾਦਰ ਫੌਜੀ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਯੋਗਦਾਨ ਨੂੰ ਅਪਮਾਨਿਤ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਯੋਜਨਾ 'ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਨੀਵੀਰ ਯੋਜਨਾ ਹੇਠ ਭਰਤੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੈਨਿਕਾਂ ਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਆਖਿਆ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਕੇਂਦਰ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਵੀ ਰੀਤੀ ਅਪਣਾਵੇ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸੂਰਵੀਰ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨ ਲਈ ਵਚਨਬੱਧ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਦਾ ਰੁੱਖ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਲੱਭ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਦਾ ਕੋਈ ਸੁਰਾਗ, ਕੋਈ ਥੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਜਾ ਸਕਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਬਕਾ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਹਾਈਕੋਰਟ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਰਾਹਤ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਠਿੰਡਾ ਵਿੱਚ ਪਲਾਟ ਖਰੀਦ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਅੰਤਰਿਮ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਜਵਾਬ ਵੀ ਮੰਗਿਆ ਹੈ। 24 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ, BDA ਦੇ ਤਤਕਾਲੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਕ ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ, ACA ਪੰਕਜ ਕਾਲੀਆ ਸਣੇ 6 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੇਸ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਬਠਿੰਡਾ ਦੀ ਸਥਾਨਕ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਲਈ ਗੁਹਾਰ ਲਗਾਈ ਸੀ ਅੰਤਰਿਮ ਜ਼ਮਾਨਤ ਲਈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਾਊਂ ਜ਼ਮਾਨਤ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦਾ ਰੁੱਖ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਾਊਂ ਜ਼ਮਾਨਤ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ।
अपनी जमानत अर्जी दे विच मनप्रीत बादल ने जिक्र किया कि बी डी ए तो प्लाट लैन वालों तो उन्होंने अगे प्लाटा की खरीद की है। तो जे इन्हां प्लाटा की अलाटमेंट के निजमां ते शर्तां की कोई उलंघना हुई है, जिमें कि दोष लाए गए ने कि सही प्लाटा वाले नंबरों का सही नक्शा अपलोड नहीं किया गया, सफल बोलीकारा घट दर के उत्ते अलाटमेंट की गई, जां सफल बोलीकार लई पिछलियां नीलामी दीआं दरां ते अंतर ते वपारक प्लाटा रिहायशी प्लाट दिखाउण, इहो जिहे सारे दोषां दे बारे च मनप्रीत बादल ने अपनी अर्जी च कहा कि इहदी कारवाई जिहड़ी है उहदे लई बी डी ए दे अधिकारी जिम्मेवार ने, उन्हां दी कोई जिम्मेवारी नहीं बनदी। उन्होंने जिमें कि अपनी पटीशन दे विच कहा कि उन्होंने सीधा ये प्लाट बी डी ए तो नहीं खरीदया, बल्कि उन्होंने अगों ये प्लाट खरीदया, इसलिए इस जिम्मेवारी बी डी ए अधिकारियों की बनती है। सो हुण देखना है कि विजिलेंस इस मामले अगे की रुख अख्तियार करती है। अगली खबर सुप्रीम कोर्ट तो है, तो खबर आम आदमी पार्टी के संसद मैंबर राघव चड्ढा के नाल संबंधित। राघव चड्ढा राज्यसभा के मैंबर ने पर इस वेले मुअत्तल ने, उन्होंने एक खास मामले च कुछ जाली दस्तखत आंदे मामले च मुअत्तल किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के आगू ते राज्यसभा के मैंबर राघव चड्ढा की मुअत्तली के मामले च हुण स्टैंड लिया। सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तली के मामले च राज्यसभा सकत्तरेत नूं नोटिस भेज के जवाब तलब किया। अदालत ने इस मामले 30 अक्तूबर को अगली सुनवाई तय की है, तो मामले भारत के अटारनी जनरल आर वेंकटरमणि तो मदद मंगी है। दरअसल आम आदमी पार्टी के संसद मैंबर राघव चड्ढा ने राज्यसभा तो मुअत्तल किए जाने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खड़काया। राघव चड्ढा 11 अगस्त को राज्यसभा तो मुअत्तल कर दिया गया। पांच संसद मैंबर ने राघव चड्ढा के विरुद्ध विशेष अधिकार की उलंघना की शिकायत दर्ज की सी, तो बाद राज्यसभा तो मुअत्तल कर दिया गया। राघव चड्ढा ते दिल्ली सर्विसज बिल नाल जुड़े मते च पांच संसद मैंबरां दे जाली दस्तखत करन दा दोष है। चड्ढा नूं उदों तक मुअत्तल कर दिता गया जदों तक उस विरुद्ध मामले की जांच कर रही विशेष अधिकार कमेटी अपनी रिपोर्ट नहीं सौंप दिंदी। राघव चड्ढा की मुअत्तली का प्रस्ताव जिहड़ा है भाजपा के संसद मैंबर पीयूष गोयल ने पेश किया सी, उन्हें चड्ढा की कार्रवाई नूं अनैतिक दस्या सी। चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, जस्टिस जे बी पारदीवाला ते जस्टिस मनोज मिश्रा दे बेंच ने उच्च सदन सकत्तरेत नूं नोटिस जारी करके 30 अक्तूबर तक जवाब मंगया। अदालत की सुनवाई दौरान राघव चड्ढा दे वकील राकेश द्विवेदी ने कहा कि यह केस राष्ट्रीय महत्व का मुद्दा है, तो राज्यसभा के चेयरमैन जांच तक सदन के मैंबर नूं मुअत्तल करन दा हुक्म नहीं दे सकते, खास तौर पर जदों विशेष अधिकारां ते बनी कमेटी पहलां ही जांच तों वांझी है। पिछले हफ्ते चड्ढा ने चोण कमेटी में अपना नाम शामिल करन तों पहलां पांच राज्यसभा मैंबरां की सहमति ना लैण करके अगस्त च मुअत्तल किए जाण तों बाद सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खड़काया सी। ते हुण गल करदे आं इजराइल ते हमास दे कलेश दी। इजराइल ने हमास दे लड़ाकियां दे खिलाफ जंग शुरू कर दिती है। सोमवार को इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने ऐलान किया कि दक्षणी गाजा च कोई जंग बंदी नहीं होएगी। पहला इस तरह दियां कुछ खबरां आईयां सी कि कुछ घंटे लई जंग बंदी की गई है। इहदे नाल ही इजरायली फौज का कहना है कि हमास ते होर फलस्तीनी अतवादियों ने गाजा च 199 इजरायली लोगों को बंधक बना लिया, जिहड़ा कि पिछले अंदाजे तो काफ़ी ज़्यादा है। फौज के बुलारे रियल एडमिरल डेनियल हागरी ने सोमवार के दिन दस्या कि परिवारों को सूचित कर दिता गया सी। उन्हें यह स्पष्ट नहीं किया कि इस विच विदेशी किन्नी गिनती शामिल है। यह भी सवाल है कि लोग किहदे कब्जे च ने, तो मन्या यह जाता है कि ज़्यादातर लोगों को हमास ने बंधक बनाया। कुछ होर रिपोर्टां दसदियां ने कि युद्ध दे विच 1400 इजरायली लोगों की मौत हो गई है, तो 3414 लोग जख्मी हुए ने। गाजा दे विच 2670 लोग मारे गए ने, 9600 लोग जख्मी हुए ने। पश्चिमी कंडे दे इलाके 56 लोगों की मौत हुई है, 700 लोग उत्थे जख्मी हुए ने। लेबनान दे विच 12 लोगों की मौत की खबर है। सुप्रीम कोर्ट तो एक होर खबर सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट ने सियासी पार्टियां नूं चंदे नाल संबंधित चोण बांड स्कीम नूं चुनौती देने वाली पटीशनां ते सुनवाई की है। अदालत ने इस मामले च अगली सुनवाई दे लई 30 तरीक तय की है। इहदे नाल ही अदालत ने यह मामला पांच जजां दी संवैधानिक बैंच कोल भेज दिता है।
चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, जस्टिस जे बी पारदीवाला ते जस्टिस मनोज मिश्रा दे बेंच ने आख्या कि जरूरी है कि सियासी पार्टियां दे फंडिंग नाल संबंधित इस मामले नूं वड्डे बेंच कोल भेजा जाए। मार्च दे विच एक जनहित पटीशन पाई गई सी, दसा गया सी कि उदों तक सियासी पार्टियां नूं इलैक्टोरल बाण दे जरिए 12,000 करोड़ रुपए का भुगतान किया गया ते इहदा 2/3 हिस्सा किसी वड्डी पार्टी नूं दिता गया। वकील प्रशांत भूषण ने यह दलील दिती सी कि 2024 दीआं आम चोणां दे लई इस योजना नूं मुड़ शुरू करन तों पहलां इहदी न्यायिक जांच जरूरी है। एसोसीएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्मस यानी कि ADR एक NGO है जो लगातार अजिहे मामलों ते नज़र रखती है ते इहदे वल्लों ही यह मामला अदालत दे विच लजाया गया। अगली खबर जो आ रही है सतलुज यमुना लिंक नहर दे नाल जुड़ी हुई है। सतलुज यमुना लिंक नहर का मुद्दा इस वेले खासा गुरमाया होया है पंजाब वाले पासे खास तौर पर। असल च पिछले दिन सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले च यह हुक्म दिता सी कि पंजाब वाले पासे ये सर्वेखण करवाया जाए कि किन्नी नहर बनी है ते किन्नी नहर बननी बाकी है। ये तो बाद पंजाब दे विच इस मुद्दे ते सियासत गरमा गई, बयानबाजी तेज़ हो गई ते नैल तैला मारदिया मुख्यमंत्री भगवंत मान ने इस मामले च चार सीनियर नेतावां नूं खुली बहस की चुनौती भी देती। ये चार नेता ने भाजपा के पंजाब प्रधान सुनील जाखड़, अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल, कांग्रेस के पंजाब प्रधान अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग ते पंजाब विधानसभा च विरोधी धिर के नेता प्रताप सिंह बाजवा। इन्हां चारां ने शुरू दे विच दस्या गया सी कि इस चुनौती नूं स्वीकार किया है, लेकिन बाद दे विच इन्हां चों कई इस बहस तों खिसकदे नज़र आए ने। खैर ये बहस दा तरीक जिहड़ी है वह एक है यानी कि 1 नवंबर तय की गई है ते लुधियाणा दे विच जो है वह ये बहस होएगी पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी दे विच। कौन कौन पहुँचेगा हुण ये समां ही दसेगा, लेकिन इस वेले जो खबर है वह पंजाब दे नेतावां दे नाल जुड़ी हुई नहीं है, हरियाणे वाले पासों आई है। हरियाणा दे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने इस मामले च अज पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान नूं एक चिट्ठी लिखी है। इहदे विच CM भगवंत मान नूं इस मुद्दे ते गलबात करन दी इच्छा प्रगटाई है। खट्टर ने पत्र च कहा कि SYL दी उसारी दे राह च आउण वाली किसी भी रुकावट का हल कढ़न लई मान नूं मिलण लई तैयार है। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने SYL बारे 4 अक्तूबर नूं सिर्फ सर्वेखण दे आदेश दिते ने, उहदे विच पाणी दी वंड संबंधी कुछ नहीं किया गया। खट्टर ने कहा कि पंजाब दे मुख्यमंत्री ने 4 अक्तूबर नूं सुप्रीम कोर्ट दे फैसले तों एक दिन पहलां यानी 3 अक्तूबर नूं उहनां नूं पत्र लिखिया सी जिस विच इस मुद्दे नूं लै के 2-पक्षी मीटिंग करन लई समां मंगिया गया सी। इस तों पहलां दोवां दे विचकार 14 अक्तूबर 2022 नूं मीटिंग होई सी। इस तों बाद केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने 4 जनवरी 2023 नूं दूजे दौर की चर्चा की सी जिहदे विच दोवां सूबां दे मुख्यमंत्री मौजूद सन। इन्हां दोवां मीटिंगां दा कोई भी नतीजा नहीं निकलिया। खट्टर ने उम्मीद जताई है कि हुण पंजाब सरकार यकीनी रूप नाल SYL दे मामले नूं हल करन च सहयोग करेगी ते देखदे हां जी कि दोवें मुख्यमंत्री हुण इस मुद्दे ते कदों मिलदे ने ते की गल हुंदी है। लेकिन खबरां दसदियां ने कि पिछली बारी जदों मनोहर लाल खट्टर ते भगवंत मान होरां दी मीटिंग होई सी तां भगवंत मान होरां ने बड़े स्पष्ट लहजे दे विच स्पष्ट कर दिता सी कि पंजाब दे कोल कोई वाधू पाणी नहीं है किसी होर राज नूं देने लई। हुण गल करदे हां खेडां दी। खेडां दी दुनिया तो खबर है कि क्रिकेट नूं ओलंपिक दे विच शामिल कर लिया गया। पंच कहा गया कि कौमांतरी ओलंपिक कमेटी की मंजूरी तो बाद लॉस एंजलस दे विच 2028 च होण वालियां ओलंपिक खेडां च क्रिकेट ते फ्लैग फुटबाल सने 5 खेडां नूं शामिल किया गया। कल ऐतवार नूं सलामी बल्लेबाज रहमानुल्ला गुरबाज दीआं 57 गेंदां च 80 दौड़ां तो बाद मजीबुर रहमान की अगवाई हेठ अपने गेंदबाजों के शानदार प्रदर्शन की बदौलत अफगानिस्तान ने इस विश्व कप का सब तो वड्डा उलटफेर किया। अफगानिस्तान ने मौजूदा चैंपियन इंग्लैंड 69 दौड़ां नाल मात दी। पहले 2 मैच हार चुकी अफगानिस्तान की टीम ने बल्लेबाजी ते गेंदबाजी दोवां दे विच ही इंग्लैंड की टीम नूं पछाड़ दिता। इंग्लैंड के सदे ते पहलां बल्लेबाजी करदिआं अफगानिस्तान की टीम ने 49.5 ओवरां च 284 का स्कोर बनाया। इहदे जवाब च इंग्लैंड की टीम 40.3 ओवरां च 215 दौड़ां ते ढेरी हो गई। तो हुण गल करदे हां अज दे मैच की।
श्रीलंका के कप्तान कुशल मेंडिस ने लखनऊ विखे विश्व कप क्रिकेट के मैच पांच बार के चैंपियन आस्ट्रेलिया खिलाफ टॉस जीत के पहला बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। दिन भर के अज इन्ना ही, हुण हरमेलप्रीत इजाजत दिओ।